जय माता दी मित्रों, हर हर महादेव। आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, आज हम जिस मंत्र की साधना आपको बताने जा रहे हैं, वो साधना सभी साधकों को कम से कम एक बार ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि वो साधना ऐसी साधना है जिसको करने के बाद, जिसको सिद्ध होने के बाद भगवान बटुक भैरव आपके साथ चलने लगते हैं। उनके जो गण लोग रहते हैं या उनके जो अधिष्ठात्री शक्तियाँ रहती हैं, उनके साथ की जो शक्तियाँ रहती हैं, उनके सानिध्य में जो शक्तियाँ रहती हैं, उनकी कृपा और उनका साथ आपके ऊपर हमेशा बना रहता है। जब भी कोई परेशानी आपके ऊपर आने वाली होती है तो आपके ऊपर वो आए उसके पहले ही उसका वो अंत कर देते हैं। लेकिन उससे पहले मित्रों, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर हैं तो कृपया इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और इस वीडियो से रिलेटेड कोई संबंधित प्रश्न बनता है तो कमेंट के माध्यम से आप हमसे चर्चा कर सकते हैं। चलिए मित्रों, आगे चलते हैं। आज हम बात कर रहे हैं भगवान बटुक भैरव शाबर मंत्र के बारे में। मित्रों, शाबर जो मंत्र होते हैं वो बहुत सिंपल होते हैं और बहुत जल्दी सिद्ध होने वाले होते हैं। उनको सिद्ध करने का तरीका भी बहुत सरल होता है और वो एक ही बार में अपना प्रभाव देना प्रारंभ कर देते हैं। इसलिए बहुत सरल साधना है। सबसे बड़ी बात, इस साधना से आपको कहीं कोई परेशानी नहीं होनी है, क्योंकि भैरव में भगवान बटुक भैरव का जो रूप है वो बहुत ही सौम्य स्वरूप है, लेकिन जो शक्ति है वो असीमित है शक्ति। इसलिए भगवान बटुक भैरव की जो सात्विक साधना है उसे आप करें, मेरा आप लोगों से विशेष आग्रह है। अब मित्रों, इसके लिए आपको भगवान अपने घर का जो मंदिर है वहाँ पर या तो आपके पास में भगवान बटुक भैरव का कोई तस्वीर हो या कोई चित्र हो, या अगर वो नहीं है तो आप त्रिशूल को भगवान बटुक भैरव मानकर उसकी स्थापना करें। ये जो साधना है जनरली जब भी आप करेंगे तो इसका समय रहेगा कृष्ण पक्ष की अष्टमी से अमावस्या तक। इसमें जो आप वस्त्र पहनेंगे या तो सफ़ेद रहेंगे या आपके पीत वस्त्र रहेंगे, जिनको पीले वस्त्र भी बोला जाता है। इसमें जो आसन रहेगा वो कंबल का आसन रहेगा। ये सब जो साधना आपको करनी है वो उत्तराभिमुख होकर आपको करनी है। इसमें पंचमुखी रुद्राक्ष की आपको माला लगेगी, जिसकी प्राण प्रतिष्ठा आप पहले से कर लीजिएगा। और अगर आपके पास में पहले से अगर रुद्राक्ष पंचमुखी रुद्राक्ष की माला है तो फिर ज़रूरत नहीं पड़ेगी। भगवान बटुक भैरव का जो भोग रहेगा उसमें या तो आप दही बड़े ले सकते हो, या आप इमरती जो आती है, जलेबी जिसको बोलते हैं, जो उड़द की होती है, उसका भोग लगा सकते हो। या अगर वो नहीं मिलती तो उड़द के जो लड्डू आते हैं आप उनका भी भोग लगा सकते हो। मित्रों, इसमें जो दीपक रहेगा वो सरसों के तेल का रहेगा। माला में आप गुलाब या मोगरा की माला ले सकते हैं। पूजन का जो आपका समय रहेगा मित्रों, वो रात्रि का रखें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अब इसमें
जीवन में क्या आपको उस समय साधना काल में क्या क्या आपको जीवन में सावधानियां रखनी है। एक तो आपको जब तक आपकी साधना चले ब्रह्मचर्य का आपको पूर्ण रूप से पालन करना है, सात्विक भोजन करना है और सात्विक जीवन व्यतीत करना है। इस समय मित्रों, आप जब रात में सोएंगे तो आपका जो बिस्तर रहेगा वो ज़मीन पर रहेगा, पलंग पे आपको नहीं सोना है। जो पिल्लो होते तकिया वो आपको नहीं लगाना है, इसका आप विशेष ध्यान रखें। अब मित्रों, अगर आपने सावर के क्षेत्र में पहले से कोई साधना करके रखी है या आपके पास में शावर मंत्रों की कोई आपने गुरु दीक्षा लेके रखी है तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर नहीं लिया है तो आप इस साधना को करने के पहले एक दिन की गुरु गोरक्ष सावरी की जो साधना होती है वो प्रारंभ में आप कर लें। वो करने के बाद जब कृष्ण पक्ष की अष्टमी को आप शाम को जब पूजा पाठ करने बैठे तो उसमें जो आपका समय रहेगा वो रात को 8 बजे के बाद का रहेगा। आपको सबसे पहले अपने गुरु गणेश और पंचदेवों का पंचोपचार से सबसे पहले आप पूजन करें। इसके बाद जो आपने गुरु गोरक्ष सावरी की जो मैंने साधना बताई थी उसकी कम से कम 5 बार उसको आप ज़रूर पढ़ें। इसके बाद मित्रों, जो मंत्र मैंने आपको स्क्रीन पर दिया हुआ है उस मंत्र की आप कम से कम कोशिश करें कि 5 माला जब आपको करें। अगर 5 माला नहीं कर पाते हैं, आपको ज़्यादा लगता है, तो कम से कम 3 माला तो आपको करनी ही चाहिए। अधिक से अधिक आप 11 माला तक कर सकते हैं। ये साधना आपको प्रत्येक दिन करनी है। पूरा होने के बाद में आपको आरती करें, उसके पहले कपूर ले लें, 2 कपूर लेनी है, उस पर 2-2 लौंग रख देनी है और उस कपूर को आपको जलाना है। एक कपूर जलेगी भगवान बटुक भैरव के नाम से और दूसरी कपूर जलेगी उनकी माता महाकाली के नाम से। 2 लौंग, 1 इलायची और इमरती या जो भी आपके पास में भोग प्रसाद आप रखे हो उसका आपको भोग लगाना है और संकल्प लेना रहेगा। इसमें संकल्प के साथ आप काम करेंगे तो आपका फल आपको ज़रूर मिलेगा। रोज़ जो समय रहेगा वो एक ही समय रहेगा। अगर रात को 8 बजे से आप प्रारंभ करते हैं तो रोज़ रात को 8 बजे करें, 9 बजे से करते हैं तो रोज़ रात को 9 बजे करें। अगर आप रोज़ माला करने के बाद में हवन कर सकते हो तो कम से कम जो ये माला मंत्र है उसकी 5 बार घी और गूगल के साथ में आहुति देनी है। लेकिन अगर आपको रोज़ ये काम नहीं कर सकते हैं तो जब भी आपकी चतुर्दशी अमावस्या आएगी, चतुर्दशी को आपको कम से कम 1 माला का हवन घी और गूगल के साथ ज़रूर करें। इसके साथ में जो आपने गुरु गोरक्ष सावरी की जो आपने साधना की है उसका भी आप कम से कम 5 बार आहुति ज़रूर दें। इसके अलावा मित्रों, जब ये आप 8 दिन ये जो आप काम करेंगे, 7 से 8 दिन आपका ये काम चलेगा, ये साधना जब आपकी पूरी हो जाए उस समय समय पर इसको आप काम करते रहें। आशा है मित्रों आप सभी लोगों को ये जानकारी समझ में आई होगी। एक बात और मित्रों, तीर्थ क्षेत्र में और नदी क्षेत्र जहाँ कहीं भी हो वहाँ पर जाके इस मंत्र का जप करते रहें। इससे इसकी शक्ति बढ़ती रहेगी और आपको इसका आश्चर्यजनक रूप से चमत्कार देखने को मिलेगा। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी। हर हर महादेव।